ये देखो ये ऑस्ट्रेलियन तोते का छोटा सा बच्चा, ये फ्रेंच ये है ऑस्ट्रेलियन पैरट और ये है दूसरे पैरट। और ये देखो टर्टल को देखो वो बाहर भी निकल रहा है, ये बाहर निकलने की थोड़ी कोशिश भी कर रहे हैं, भाग रहे हैं। ये देखो ये वही ग्रीन पैरट के बच्चे हैं, बहुत छोटे छोटे थे। और ये देखो यहाँ माउस, इनके माउस बहुत अलग है।